ये भगवान, लग रहा है हम दिसंबर में आ गए हैं यहाँ पे। दोस्तों आप देख रहे हो मौसम ऐसा हो रखा है, लग रहा है कि बादल ही आ गए हैं यहाँ पे। और यार ये देखो मेरे ना हाथों पे ना अभी थोड़ी देर में ना ये जो रौंगटे होते हैं उन पे ना बर्फ पड़ गई थी। ए यार, मतलब सोच सकते हो जुलाई में बर्फ, मतलब जुलाई में आप मौसम देखो सामने। मैं और क्या ही बोलूँ, आप सामने देखो मौसम कि कैसा हो रखा है जुलाई में। और दिल्ली में अभी इतनी गर्मी पड़ रही है।